क्या भारत में निपा वायरस के साथ कोरोना फिर से लौट रहा है? क्या है निपा वायरस? चलिए जानते हैं, लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइस, केरल में एक बार फिर से निपा वायरस के फैलने की खबर आई है। निपा वायरस एक तेजी से उभरता वायरस है और ये जानवरों से इंसानों में फैलता है। ये खासकर बैट यानी चमगादड़ के जरिए फैलता है। इसके लक्षणों में बुखार, सिर दर्द, सांस लेने में दिक्कत, उल्टियाँ हो सकती हैं, पेट में दर्द होना, दौरे पड़ना और कोमा में चले जाना इसके गंभीर लक्षणों में शामिल है। निपा वायरस को कोरोना से भी ज़्यादा खतरनाक बताया जा रहा है, क्योंकि इसका ना तो कोई इलाज है और ना ही इसके इलाज के लिए कोई वैक्सीन अब तक बन पाई है।